ଏବେ ଶୁଣି ପାରୁଛ? ओके देखो, यूट्यूब चैनल क्रिएट करने पर आमर ईमेल आईडी रा आवश्यकता अच्छी, जोटा कि समस्त पाखे अच्छी। जो मैंने स्मार्टफोन व्यवहार कर तो निश्चित भाव ईमेल आईडी थी। से ईमेल आईडी ही व्यवहार करें यूट्यूब चैनल पे किंबा न्यूली आ गोटे ईमेल आईडी क्रिएट करने और भी आम यूट्यूब चैनल क्रिएट करी। आगुरी चैनल अच्छी तो आम भी न्यू चैनल क्रिएट करवा डिलीट भी करी। जदि फ्यूचर आम चैनल रखिया चाहूने तो डिलीट भी करी। मु मोर विंडो को शेयर करछि बर्तमान, सेथिरे लॉगिन करके समस्त को शो करिबे। देखो फर्स्ट आम जदि मोबाइल रे यूट्यूब चैनल करचे तो यूट्यूब आप अच्छी ताको ओपन करिबा, नहीं जदि पीसी रे व्यवहार करचे ताले गूगल क्रोम को ओपन करिबा और सेठी टाइप करिबा मोर youtube.com वेबसाइट। मोबाइल रे तो यूट्यूब आप थाए तो youtube.com वेबसाइट जीवा दरकार नहीं, सेथिरे ऑलरेडी ओपन नहीं कि आस्ती डिफॉल्ट साइट youtube.com पाई ही से आप टा नेटवर्क स्लो अच्छी बताए। माइक समस्त ऑफ करो।
प्रोसेसिंग चलती से मुझे कहूनि भी नेटवर्क आज टिके स्लो अच्छी इंस्टॉल देख youtube.com रो राइट टॉप कॉर्नर रे आमे प्रथमे साइन इन करिबा तो मुझे साइन इन बटन रे क्लिक करछी साइन इन करिया पे सिंपल अमरो जो जीमेल आईडी क्रिएट करछे सी आईडी को ही व्यवहार करिबा जीमेल यूट्यूब गूगल गूगल कॉन्टैक्ट कैलेंडर ये समस्त आप्स आउटसाइड गुड़ाक गोटे डिपार्टमेंट रो गोटे ईमेल आईडी आम व्यवहार करिपर तो प्रथम ये ईमेल आईडी टाइप करवा जो ईमेल आईडी आम जिमेल व्यवहार करछे जदि ईमेल आईडी नहीं ताहले आम क्रिएट अकाउंट को जीवा से गोटे नुआ अकाउंट क्रिएट करिवा मैं ईमेल आईडी व्यवहार करछि जो ईमेल आईडी मोर अछि digopandi@gmail.com जेहेतु आम जिमेल या यूट्यूब रे लॉगिन करछे @gmail.com न लिखिले भी चलिबो देन नेक्स्ट जीवा नेक्स्ट स्टेप रे हमरो पासवर्ड प्रॉम्प्ट आसीबो जो पासवर्ड हम आईडी पे व्यवहार करछे से पासवर्ड को एंटर पासवर्ड रे टाइप करिबा देन नेक्स्ट youtube.com वेबसाइट रे हमरो ईमेल आईडी लॉगिन हे सरसी हां को बहुत स्लो अच्छी एबे ही स्लो हला किस समय पूर्वरु ठीक थिला नेटवर्क हाँ बीएसएनएल नेटवर्क आज क्लास डिस्टर्बेंस हम बहुत स्लो देख ये अकाउंट लॉगिन हला तो आमर राइट टॉप कॉर्नर रे जो जिमेल आईडी रे प्रोफाइल पिक्चर व्यवहार करचे से पिक्चर डिस्प्ले होची
ଆମେ ସେ ଏକାଉଣ୍ଟ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା। ଏକାଉଣ୍ଟର କିଛି ଅପସନ୍ସ ଦେଖାଯିବ ସ୍କ୍ରିନରେ। ଏବେ କୁହ ତୁମମାନଙ୍କର ମୋବାଇଲରେ ଅପସନ୍ସ ଗୁଡ଼ାକ ଦେଖାଯାଉଛି କି? ଠିକ ଅଛି, ଓକେ। ତ ଏଥିର ପ୍ରଥମେ ହିଁ ଦେଖ ଲେଖା ହେଇଛି କ୍ରିଏଟ୍ ଏ ଚ୍ୟାନେଲ ଅପସନ୍। ଯଦି ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଆଗରୁ କରିସାରିଥିବ ଚ୍ୟାନେଲ, ଏଠି କ୍ରିଏଟ୍ ଏ ଚ୍ୟାନେଲ ଲେଖା ହେଇନଥିବ, ୟୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଲେଖା ହେଇଥିବ। ଆମେ ଆଡ୍ ଅର୍ ମ୍ୟାନେଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଯାଇକି କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା। ଯେହେତୁ ମୁଁ ନ୍ୟୁଲି କ୍ରିଏଟ୍ କରୁଛି ଗୋଟେ ଚ୍ୟାନେଲ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଏଥିରେ କ୍ରିଏଟ୍ ଏ ଚ୍ୟାନେଲ ଲେଖା ହେଇଛି। ଏଇ ଇମେଲ୍ ଆଇଡି sta.dighapahandi@gmail.com କୌଣସି ବି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଆଗରୁ କରାଯାଏନି, ବା ଯଦିଓ କ୍ରିଏଟ୍ କରାଯାଇଥିଲା ଡିଲିଟ୍ କରାଯାଇଛି। ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ ଗୋଟେ ଆକାଉଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା, ଚ୍ୟାନେଲ ଗୋଟେ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା। ମୁଁ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି କ୍ରିଏଟ୍ ଏ ଚ୍ୟାନେଲ। ଯେତେବେଳେ ଆମେ କ୍ରିଏଟ୍ ଏ ଚ୍ୟାନେଲରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛେ, ୟୋର୍ କ୍ରିଏଟର୍ ଜର୍ଣ୍ଣି ବିଗିନ୍ସ, ଗେଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟେଡ୍। ଓକେ, ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା, ଷ୍ଟାର୍ଟେଡ୍। ଏଠି ଆମର ଦୁଇଟା ସିଲେକ୍ଟ ଅପସନ୍ ଆସିଲା, ଆମେ ଯେଉଁ ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ପିକ୍ଚର୍ ୟା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ନେମ୍ କ'ଣ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛେ ଡିସପ୍ଲେ ପାଇଁ। ଆଡ଼ଭାନ୍ସ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଅଲରେଡ଼ି ଲେଖା ହେଇଛି, କାହିଁକି ନା ମୋର ଇମେଲ୍ ଆଇଡି ଆଡ଼ଭାନ୍ସ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ନେମ୍ରେ କ୍ରିଏଟ୍ କରାହେଇଛି। ଯଦି ଆମେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ପାଇଁ ଅଲଗା କିଛି ନେମ୍ ମେନସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛେ ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ ପାଇଁ, ତାହେଲେ ଆମେ ଏଇ ଅପସନ୍କୁ ଯିବା, ୟୁଜ୍ ଏ କଷ୍ଟମ୍ ନେମ୍। ନାଇଁ, ଯେଉଁ ନେମ୍ ଅଛି ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଓକେ ଫର୍ ପର୍ସନାଲ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ, ଦେନ୍ ସିଲେକ୍ଟ। ଯେତେବେଳେ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛେ, ତ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ନାଁରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ କ୍ରିଏଟ୍ ହେଇସାରିଲା, କିନ୍ତୁ ଆଉ କିଛି ଅଧିକ ଅପସନ୍ସ ବି ଡିସପ୍ଲେ ହେଉଛି, ଚାଲିଛି, ପ୍ରୋସେସିଂ ଚାଲିଛି, ଦେଖାଯିବ। ୟୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ କ୍ରିଏଟେଡ୍ ସକ୍ସେସଫୁଲି ମେସେଜ ବି ଆସିଗଲା, ନାଇସ୍ ୱାର୍କ, ୟୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ହାଜ୍ ବିନ୍ କ୍ରିଏଟେଡ୍। ଯେଉଁ ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ପିକ୍ଚର ଥିଲା ସେଇ ପିକ୍ଚର ହିଁ ଅଛି, ଯଦି ଆମେ ଚାହିଁବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ଅପଲୋଡ଼ ପିକ୍ଚର ଯାଇକି ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବା। ତା ସହିତ ଟେଲ୍ ଭିୟର୍ସ ଆବାଉଟ୍ ୟୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ, ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ବିଷୟରେ ଆମର ଭିୟର୍ସ ମାନଙ୍କୁ କିଛି କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛେ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ୟୋର୍ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍। ଆମେ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ମେନସନ୍ କରିବା ଆମ ଚ୍ୟାନେଲଟା କେଉଁ ପ୍ରପୋଜରେ ବ୍ୟବହାର କରୁଛେ, କେଉଁ ରିଲେଟେଡ୍ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଆମେ ସେୟାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛେ, ଏଣ୍ଟରଟେନମେଣ୍ଟ, ଏଜୁକେସନ୍ ୟା ଏନି କାଇଣ୍ଡ ଅଫ୍ ୱାର୍କ, ଯେଉଁ ୱାର୍କକୁ ନେଇକି, ଯେଉଁ ପ୍ରଫେସନ୍କୁ ନେଇକି ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ସେୟାର ଅପଲୋଡ଼ କରିବା, ଭିୟର୍ସ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସେୟାର କରିବା, ତ ତା ବିଷୟରେ କିଛି ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଏଠି ଟାଇପ୍ କରିବା ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍। ଏବେ ଟାଇପ୍ ନ କଲେ ବି ଆମେ ପରେ ବି ଟାଇପ୍ କରିବା, କେମିତି କ'ଣ ପରେ ଟାଇପ୍ କରିବା ବି ବୁଝେଇବି। ତା ସହିତ ଆଡ୍ ଲିଙ୍କ ଟୁ ୟୋର୍ ସାଇଟ୍ସ, ଆମର ସାଇଟ୍ ଲିଙ୍କ ପାଇଁ ବି ଅପସନ୍ ଅଛି, ମାଇ ୱେବସାଇଟ୍। ଯଦି ତୁମମାନଙ୍କର ୱେବସାଇଟ୍ ଅଛି ତ ୱେବସାଇଟ୍ ଏଥିରେ ଟାଇପ୍ କରିବ, ବଟ୍ ୱେବସାଇଟ୍ ନଥିବ ବୋଧେ, ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ୍ରେ ୱେବସାଇଟ୍ କ୍ରିଏଟ୍କୁ ନେଇକି ପଢ଼ିବା। ନେକ୍ସଟ ସପ୍ତାହଟା ତିନିଟା ଏକ କ୍ଲାସ୍ ଆମେ ୱେବସାଇଟ୍ ରିଲେଟେଡ୍ ଟପିକ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା, ତ ପରେ ବି ଆମେ ୱେବସାଇଟ୍ ଆଡ୍ରେସ୍ ଆଡ୍ କରିପାରିବା। ଏବେ ତ ନାହିଁ, ମୁଁ ଆଡ୍ କରୁନି, ଯଦି ଚାହିଁବା ଆମର ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟର ୱେବସାଇଟ୍ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଇପାରିବି। ଫେସବୁକ୍ ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ଯଦି କିଛି ଅଛି, ତ ଆମେ ଫେସବୁକ୍ ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ବି ଟାଇପ୍ କରିଦେଇପାରିବା, ଯଦି ଫେସବୁକ୍ ଆଇଡି କ୍ରିଏଟ୍ କରୁଛେ, ଟ୍ୱିଟର ୟା ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ ବି ବ୍ୟବହାର କରୁଛେ, ତ ଟାଇପ୍ କରିବା, ନାହିଁ ପରେ ବି ଏଡ୍ କଲେ ହେବ, ସେଟଅପ୍ ଲେଟର୍। ନାଇଁ, ଯେହେତୁ ମୁଁ କିଛି ଟାଇପ୍ କରିଛି URL, ତ ସେଭ୍ ଆଣ୍ଡ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିପାରିବି। ଯଦି କିଛି ବି ଟାଇପ୍ କରୁନ, ତ ସେଟଅପ୍ ଲେଟର୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ କ୍ରିଏଟ୍ ହେଇସାରିଲା, ବଟ୍ ନୋ ଭିଡ଼ିଓ, କିଛି ବି ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ଅପଲୋଡ଼ କରିନେ, ନ୍ୟୁଲି କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛେ ଗୋଟେ ଚ୍ୟାନେଲ, ସବସ୍କ୍ରାଇବର ଟୋଟାଲ ଜିରୋ ହିଁ ଅଛି, ଡିସପ୍ଲେ ହଉନି, ହବ ଚାଲିଛି, ପ୍ରୋସେସିଂ ଚାଲିଛି। ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ ଜିରୋ, ସବସ୍କ୍ରାଇବର ବି ଟୋଟାଲ ଜିରୋ ଅଛି। ଆମେ ଫାଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିବା,
ତା ସହିତ କିଛି ଭିଡ଼ିଓର ସେଟିଂସ ଏଡିଟିଂ ଏମିତି କିଛି ଅପସନକୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। କିନ୍ତୁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ସିନା କ୍ରିଏଟ୍ କଲେ ସେଥିରେ ଆହୁରି ବି କିଛି ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ଅପସନ୍ସ ଅଛି, ଯେମିତି ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ପିକ୍ଚର ସେଟ୍ କରିଛେ, ଆଉ କିଛି ଅପସନ୍ସ ବି ଅଛି, ତା ବିଷୟରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଇଏ ହେଉଛି ଆମର ଚ୍ୟାନେଲର ହୋମ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍। ପ୍ରଥମେ ଏଇ ସ୍କ୍ରିନ୍ଟା ଦେଖାଯିବ ଆମମାନଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ବି ଆମର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଓପେନ୍ କରିବା। ବଟ୍ ଏବେ କିଛି ବି ଭିଡ଼ିଓ ନାହିଁ, ଅପଲୋଡ଼ କରିବା ଯଦି ଭିଡ଼ିଓର ଏଠି ଲିଷ୍ଟ ଆସିବ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲ, ଯେଉଁ ଚ୍ୟାନେଲ ଆମେ କ୍ରିଏଟ୍ କଲେ ନୋ ସବସ୍କ୍ରାଇବର ନୋ ଭିଡ଼ିଓ, ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ କରିବା। ତ ମୁଁ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ବଟନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି, ତ ଚ୍ୟାନେଲ କଷ୍ଟମାଇଜେସନ୍ର ଗୋଟେ ପେଜ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ଓପେନ୍ ହେବ। ତ କ'ଣ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ କରିବା, କେଉଁଟା ଆମକୁ ଏଥିରେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ? ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହେଲା ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ପିକ୍ଚର, ଯେଉଁଟା ଅଲରେଡ଼ି ଅପଲୋଡ଼ କରିସାରିଛି। ସେକେଣ୍ଡ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆଡ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଆର୍ଟ, ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଯିଏ ଓପେନ୍ କରିବ ତାଙ୍କର ସ୍କ୍ରିନ୍ର ବେକ୍ରେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ପିକ୍ଚର ଭାବେ କ'ଣ ଡିସପ୍ଲେ ହେବ, ସିଏ ହେଉଛି ଆମର ଆଡ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଆର୍ଟ। ଆମେ ଚ୍ୟାନେଲ ଆର୍ଟକୁ ଆଡ୍ କରିବା, କ୍ଲିକ୍ କରୁଛି ଆଡ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଆର୍ଟ। ଆଡ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଆର୍ଟରେ ଆମେ ଗୋଟେ ପିକ୍ଚରକୁ ଅପଲୋଡ଼ କରିବା, ଯେଉଁ ପିକ୍ଚରର ସାଇଜ 2560x1440 ପିକ୍ସେଲ ରହିବା ଦରକାର। ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ସାଇଜ ହେଉଛି 6 MB। ବଟ୍ ମୁଁ ଏବେ କିଛି ପିକ୍ଚର ସେଟ୍ କରିନି ଆଡ୍ ଆର୍ଟ ପାଇଁ। ଗ୍ୟାଲେରୀ ଯିବା, ଗ୍ୟାଲେରୀରେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଆମ ପାଇଁ କିଛି ସାମ୍ପଲ୍ ଆର୍ଟ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରିଛି, ତ ଆ ଭିତରୁ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ଆମେ ଆର୍ଟ ଭାବେ ରଖିଥିବା, ପରେ ଚେଞ୍ଜ କରିବା। ଦେଖ ଯେଉଁ ଆର୍ଟ ଆମେ ଚଏସ୍ କଲେ ଏଠି ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଦେଖାହେଉଛି, ଇଏ ଆମର ଡେସ୍କଟପ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ଏଇଟା ମୋବାଇଲ ପାଇଁ, ଇଏ ଟିଭି ପାଇଁ, ଟିଭିରେ ଫୁଲ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍ ହେଇକି ଦେଖାଯିବ। ନାହିଁ ଆମେ ଯଦି ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରୁଛେ କେଉଁ ପାର୍ଟଟା କ'ଣ ଦେଖିବା ପାଇଁ, ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ ଦ କ୍ରୋପ୍ ଯିବା ଆମର, ଦେଖ ଏଠି ସେଟ୍ କରିବା କେଉଁ ପାର୍ଟଟା ଆମେ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛେ। ଏବେ ତ କିଛି ଲେଖା ନାହିଁ ଆର୍ଟରେ, ଯେଉଁ ଏରିଆଟା ରଖିଲେ ବି ଚଳିବ। ମୁଁ ଏଇଟା ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛି, ଡିଭାଇସ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଦେଖିବା, ଠିକ୍ ଅଛି ଯେମିତି ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିଲେ ସେଇ ଅନୁସାରେ ଆସିଛି, ଦେନ୍ ସିଲେକ୍ଟ। ଦେଖ ଏଠି ଆମର ଆର୍ଟ ସେଭ୍ ହେଇସାରିଲା, ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ବି ଦେଖିପାରୁଛି ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ। ଏଥିରେ ଆମର କିଛି ଅପସନ୍ସ ଦେଖୁଛେ, ହୋମ୍, ଭିଡ଼ିଓସ୍, ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ, ଚ୍ୟାନେଲ୍ସ, ଡିସ୍କସନ୍, ଏବାଉଟ୍, ବଟ୍ ଏଥିରୁ କୌଣସି ବି ଅପସନ୍କୁ ଆମେ ଏବେ ଯାଇପାରିବାନି, କାହିଁକି ନା ଆମର ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ ହେଇନି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଅପଲୋଡ଼ କଲା ପରେ ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତ ଅପସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଆର୍ଟ ଏଡ୍ କରିସାରିଲା ପରେ ଏଠି ଆମର କ୍ରିଏଟ୍ ଅପସନ୍ ଅଛି, କ୍ରିଏଟ୍ ଭିଡ଼ିଓ, ଏଇ ଯେଉଁ ପ୍ଲସ୍ ଆଇକନ୍ ଦେଖୁଛେ, ଅପଲୋଡ଼ ଭିଡ଼ିଓ ଅପସନ୍, ଆମେ ଅପଲୋଡ଼ ଭିଡ଼ିଓକୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା। ମୁଁ ରିସେଣ୍ଟଲି ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିକି ଦେଖୁଛି, ମୋବାଇଲରେ ରେକର୍ଡିଂ ହେଇଥିବା କିଛି ଭିଡ଼ିଓକୁ ବି ଆମେ ଅପଲୋଡ଼ କରିପାରିବା। ବଟ୍ କେବେ ହେଲେ କୌଣସି କପିରାଇଟ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବା ଅନ୍ୟ ଓନର୍ର କିଛି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଆମେ ଅପଲୋଡ଼ କରିବାନି। ଅଦର୍ ବ୍ରାଣ୍ଡ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆମେ ଅପଲୋଡ଼ କରିବା ତ ଆମର ଆକାଉଣ୍ଟ ସସ୍ପେଣ୍ଡ ହେଇପାରିବ। ନିଜେ କିଛି ଭିଡ଼ିଓ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା, ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲ ରିଲେଟେଡ୍ ହଉ, ଏଣ୍ଟରଟେନମେଣ୍ଟ ରିଲେଟେଡ୍ ହଉ, ସେଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଅପଲୋଡ଼ କରିବା ଓନ୍ ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ ଦେଇକି। ବହୁତ ସ୍ଲୋ ଅଛି ଆଜିର ଇଣ୍ଟରନେଟ୍। ଦେଖ ଏଠି ଡ୍ରାଗ୍ ଆଣ୍ଡ ଡ୍ରପ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଫାଇଲ, ଆମ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଯେଉଁଠି ଭିଡ଼ିଓ ଫାଇଲ ଅଛି ତାକୁ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ କରି ଡ୍ରାଗ୍ ଆଣ୍ଡ ଡ୍ରପ୍ କରିକି ଏଠି ରଖିପାରିବା,
नहीं तो ये जो ब्लू कलर बटन देखुचे सिलेक्ट फाइल तो सेटी क्लिक करिबा। जोड़ा आम पिक्चर एडिटिंग रे पढ़ते छोटिया भिडियोटा मुझे अपलोड करुच्ची कहीं ना इंटरनेट स्लो अच्छी सिलेक्ट ओपन देख वीडियो जिते आम अपलोड करुचे तीनो स्टेप आम इम्पोर्टेंट रोज गोटे डिटेल्स वीडियो एलिमेंट्स आउ विजिबिलिटी ये तीन टा स्टेप कंप्लीट करके आम वीडियो को पब्लिश करिबा। वीडियो प्रोसेस होची अपलोडिंग हला अपलोडिंग पर प्रोसेस चलची से समय रे आमे टाइटल आउ डिस्क्रिप्शन को मेंशन करिबा। वीडियो टाइटल इज इम्पोर्टेंट जणे व्यूअर आम वीडियो को से देखिबे केंती तो टाइटल अनुसार से सर्च करिवे सपोज जणे टाइप करले मु एठी मेंशन करली एसटीए जणे यूट्यूब रे एसटीए ना रे सर्च करला समय रे आमर वीडियोटा फ्रंट को जीवो जे एसटीए ना रे से सर्च करचोनि किछि वीडियो तो टाइटल देबा पई बोलियो टाइटल तो मैंडेटरी देबा पई बाउंड बट वीडियो को रिलेटेड एमती गोटे सुइटेबल टाइटल हेडिंग आम चॉइस करिबा आउ एठी टाइप करिबा। जाबी डिस्क्रिप्शन ई वीडियोटा आम को रिलेटेड वीडियो क्रिएट करछे तो से रिलेटेड किसी इनफॉरमेशन डिस्क्रिप्शन रे टाइप करिबा। डिस्क्रिप्शन इज ऑप्शनल बट स्किप करिबानी जहाँ भी आम एथरे टाइप करिबा। डिस्क्रिप्शन भी व्यूअर्स मानकर सर्च को हेल्प करिबो आमर वीडियोटा फ्रंट को जीवा पई। नेक्स्ट होला आमर थंबनेल तो पिक्चर वीडियोटा जितेले आमर अपलोड हबो तो वीडियोटा फ्रंट रे को पिक्चरटा रहिले अट्रैक्टिव रहिबो वीडियोटा ठीक लुक आसिबो ताको आमे सिलेक्ट करिबा। एटा रखिले ठीक लागिबो कि छोटा एमती तीनटा व्यू आसिबो थंबनेल रे जदि आ भितर पसंद होनी आमे थंबनेल जाईकी कंप्यूटर रु भी अपलोड करि परिबा। नेक्स्ट आ गोटे ऑप्शन रहला ऑडियंस मानको पई इज दिस वीडियो मेड फॉर किड इट इज मैंडेटरी आकु चॉइस करिबा दरकार नले आमे नेक्स्ट स्टेप जाई परिबा नी। एठी आमे नो करचे ए वीडियोटा आमे किड पई व्यवहार करचे ना जनरल समस्तंग पई नो इट इज नॉट मेड फॉर किड तमाने जनरली आमे समस्तंग पई ए वीडियो व्यवहार करिबा। देन नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप रे आमर एठी एड कार्ड ऑप्शन आसी लिंक पे एड कार्ड आउ एड एंड एंड स्क्रीन ऑप्शन एबे अपलोड हिची काहे कि ना आमे आउ किछि सेटिंग को व्यवहार करिने ठीक अछि। आमे एबे नेक्स्ट जाय कि पब्लिश करिबा वीडियो एडिटिंग करिबा समय रे पुनी एई एड एंड एंड स्क्रीन आउ एड कार्ड बिषय रे कहिबी। नेक्स्ट एठी आमे पब्लिक को चॉइस करले पब्लिश करले ए जो लिंक टा देखु छे ए लिंक टा ही आमर वीडियो लिंक ए लिंक आमे व्हाट्सएप साहाज्य रे या मेसेज साहाज्य रे किंबा कोनोसी सोशल मीडिया साहाज्य रे अन्य मानको शेयर करि परिबा। एटी कॉपी ऑप्शन अछि कॉपी को व्यवहार करी ए लिंक टा आमे शेयर करि परिबा किंबा जेतेले आमे पब्लिश करुचे तो एठी भी गोटे स्क्रीन नामको डिस्प्ले हबो शेयर योर वीडियो आमर वीडियोटा शेयर करिया पई किसी ऑप्शन आसी फेसबुक ट्विटर ये सब समस्त ऑप्शन एथरु भी आम व्यवहार करके लॉगिन करथिबा तो इजिली शेयर करि परिबा। जदि आम आम कंप्यूटर रे बा मोबाइल रे ये सब ऑप्शन व्यवहार करूने आम मैनुअली शेयर करिया पई चाहूचे ताले कॉपी करिबा वीडियो लिंक पर भी जितेबेले भी चाहिबा वीडियो लिंक कॉपी करि परिबा देन क्लोज। बर्तमान आमर वीडियो अपलोड हो सारा यूट्यूब चैनल रो आमे स्टूडियो स्क्रीन रे अच्छे से गोटे ही वीडियो अपलोड होती किसी कम सेकेंड रो वीडियो अपलोड होती व्यूअर संख्या टोटाली जीरो कमेंट जीरो लाइक जीरो तो कहीं ना आमे कहा को भी लिंक शेयर करने के भी सब्सक्राइब करना ठीक अच्छे आ भितर मु तुम मानक गोटे पठेबी क्या भी
ଏଟାକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କର, ମୁଁ ଚ୍ୟାନେଲଟା ପୁଣି ଆଉ ଥରେ ଡିଲିଟ୍ କରିଦେବି, ଖାଲି ଶିଖେଇବା ପାଇଁ ଚ୍ୟାନେଲଟି କ୍ରିଏଟ୍ କରିଛି। ଇଏ ରହିଲା ଡ୍ୟାସବୋର୍ଡ଼, ଯେଉଁଟାକି studio.youtube.com ୱେବସାଇଟ୍ର ସ୍କ୍ରିନ୍। ତ ଆମର ଯେଉଁ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିଛେ ତାର ଭିୟୁ, କେତେ ଜଣ ଲାଇକ୍ କରିଛନ୍ତି, ରେଟିଂ, କେତେ ଡ୍ୟୁରେସନ୍ ଏ ଭିଡ଼ିଓ ଅନ୍ୟମାନେ ଦେଖିଛନ୍ତି, ତାର ସବୁ ଡିଟେଲ୍ସ ଅପସନ୍ ଅଛି। ବଟ୍ ଟୋଟାଲି ସବୁ ଏବେ 0-0 ଅଛି, କିଏ ବି ଏ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିନାହାନ୍ତି। ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ଅଛି, ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ଆମେ ଏବେ କରିପାରିବାନି, କାହିଁକି ନା ଆମର ଗୋଟେ ହିଁ ଭିଡ଼ିଓ ଅଛି। ତ ଅଧିକ ଅଧିକ ଭିଡ଼ିଓ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏଡ଼୍ କରିବା, ତ ସେଇଠି କିଛି ଭିଡ଼ିଓକୁ ନେଇକି ଗ୍ରୁପିଂ କରିବା, ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା। ତା ସହିତ ଏଠି ଆମର ମନିଟାଇଜେସନ୍ ଅପସନ୍, ଯେଉଁମାନେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ କରିଥାନ୍ତି ସେମାନେ କିଛି ଇନକମ୍ ବି କରନ୍ତି, ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ସେମାନଙ୍କୁ କିଛି ଏମାଉଣ୍ଟ ବି ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରୁଛି। ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଡିପେଣ୍ଡ ଅପନ୍ ଟୁ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବର। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ମନିଟାଇଜେସନ୍କୁ ଯାଇପାରିବାନି, ତଥାପି ମୁଁ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରୁଛି, ମନିଟାଇଜେସନ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍କୁ ଯାଉଛି। ବଟ୍ ଏଠି ସେ ଲେଖିଦେଇଛି ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଲି, ନୋଟିଫାଏ ମି ଭେନ୍ ଆଇ ଏମ୍ ଏଲିଜିବୁଲ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ମନିଟାଇଜେସନ୍ରେ ଏଲିଜିବୁଲ ନୁହଁ। କେତେବେଳେ ଆମେ ଏଲିଜିବୁଲ ହେଇପାରିବା? ମିନିମମ୍ 1,000 ସବସ୍କ୍ରାଇବର, ଯେତେବେଳେ ଆମର 1,000 ଜଣ ସବସ୍କ୍ରାଇବର ରହିବେ, ଆଣ୍ଡ 4,000 ଆୱାର ୱାଚ୍ ଆୱାର ରହିବ, ଆମ ଭିଡ଼ିଓକୁ 4,000 ଘଣ୍ଟା ଭିୟର୍ସ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ, ତାହେଲେ ଆମେ ମନିଟାଇଜେସନ୍ ପାଇଁ ଏଲିଜିବୁଲ ହେଇପାରିବା। ସେଇଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଭିଡ଼ିଓକୁ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବା, ଆଉ ଭିୟର୍ସ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଅପଲୋଡ଼ କରିବା, ଯେଉଁଟାକି ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେଇପାରିବ। ଆମ ଭିଡ଼ିଓ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଯେତେ ପସନ୍ଦ ଆସିବ, ଆମର ସବସ୍କ୍ରାଇବର ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିବ, ତା ସହିତ ୱାଚ୍ ଆୱାର ୱାଚ୍ ଟାଇମିଂ ବି ବଢ଼ିବ, ତାପରେ ଆମେ ମନିଟାଇଜେସନରେ ଏଣ୍ଟ୍ରି ହେବା। ନେକ୍ସଟ ରହିଲା ସେଟିଂ, ତ ସେଟିଂର ବି କିଛି ଅପସନ୍ସ ଅଛି, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ଯେତେବେଳେ ଆମର ମନିଟାଇଜେସନ୍ ଆସିବ, ତ କରେନ୍ସି ଅପସନ୍କୁ ଆମେ ଚେଞ୍ଜ କରିବା। ୟୁଏସ୍ ଡଲାର କରେନ୍ସି ଥାଏ ବାଇ ଡିଫଲ୍ଟ, ଆମେ ଆମର କରେନ୍ସିକୁ ଚଏସ୍ କରିବା, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ରୁପି, ଆଲଫାବେଟିକ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଅନୁସାରେ ଅଛି, ଆମେ ଆଇକୁ ଯିବା ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ରୁପି ଚଏସ୍ କରିବା ପାଇଁ। ସେକେଣ୍ଡ ଅପସନ୍ ହେଉଛି ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ, ଚ୍ୟାନେଲରେ ଯେଉଁ କିୱାର୍ଡ଼ସ୍ ଏବାଉଟ୍ ଦ ଚ୍ୟାନେଲ, ଚ୍ୟାନେଲ ବିଷୟରେ କିଛି ଆମେ କିୱାର୍ଡ଼ସ୍ ଏଇଠି ଟାଇପ୍ କରିପାରିବା। ତା ସହିତ ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହେଲା ଆମର କଣ୍ଟ୍ରି, କଣ୍ଟ୍ରିକୁ ଆମେ ଚଏସ୍ କରିବା, କଣ୍ଟ୍ରି ବି ଆଲଫାବେଟିକ୍ ଅର୍ଡ଼ରରେ ଅଛି। ସେଭ୍ ବା ସେଭ୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମର ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ ଅପସନ୍ଟାକୁ ଟିକେ ଚଏସ୍ କରିବା, ଯେଉଁଥିରେ କି ଯେଉଁ ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ଦେଖିବା ସେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମର ଗୋଟେ ଲୋଗୋ ବା ଆମର ଗୋଟେ ଫଟୋ ବା ପିକ୍ଚର ରଖିବା ଦରକାର, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆମର ଭିଡ଼ିଓ ଅନ୍ୟ କିଏ ଜଣେ କପି କରିପାରିବେ ନାହିଁ, ବା ଯଦିଓ କିଏ ଜଣେ କପି କରିକି ତାଙ୍କର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆମ ଭିଡ଼ିଓ ସେୟାର କରନ୍ତି, ତାହେଲେ ସେଇ ଭିଡ଼ିଓର ବି ପ୍ରଫିଟ୍ ଆମେ ହିଁ ନେବା, କାହିଁକି ନା ଆମର ବ୍ରାଣ୍ଡ ସେଥିରେ ଥିବ। ତ ଏଠି ଚୁଜ୍ ଇମେଜ୍, ଗୋଟେ ଇମେଜ୍କୁ ଚଏସ୍ କରିବା, ତ ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ ଭାବେ ଆମେ କ'ଣ ଇମେଜ୍ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ, ଯେକୌଣସି ବି ଆମେ ଇମେଜ୍କୁ ଚଏସ୍ କରିପାରିବା। ମୁଁ ଏଥିରେ ଆମର ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଲୋଗୋର ଗୋଟେ ଇମେଜ୍କୁ ରଖୁଛି। ତା ସହିତ ଯେଉଁ ଲୋଗୋ ଆମେ ରଖିଲେ ତାକୁ ଯେବେ ବି ଚାହିଁବା ରିମୁଭ୍ କରିବା ବା ତାକୁ ଚେଞ୍ଜ ବି କରିପାରିବା, ରିପ୍ଲେସ୍ କରିପାରିବା। ସେଇ ଯେଉଁ ଲୋଗୋ, ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ ଲୋଗୋ ଆମେ ଡିସପ୍ଲେ କରୁଛେ ଭିଡ଼ିଓରେ, ତ କେତେବେଳେ ସେ ଡିସପ୍ଲେ ହେବ? ଏଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଭିଡ଼ିଓ, ଭିଡ଼ିଓର ସବୁଠୁ ଶେଷରେ। କଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଟାଇମ୍, ଆମେ ନିଜେ ଟାଇମ୍ ଦେବା ଯେ 5 ସେକେଣ୍ଡ ପରେ କି 1 ମିନିଟ୍ ପରେ କି 10 ସେକେଣ୍ଡ ପରେ, ଏଠି ଟାଇମ୍ ଆମେ ଚଏସ୍ କରିବା ନାଇଁ, ଏଣ୍ଟାୟାର ଭିଡ଼ିଓରେ ରହିବା ବି ବେଟର, ଆରମ୍ଭରୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମର ଲୋଗୋ ଥାଉ ଭିଡ଼ିଓରେ, ଦେନ୍ ସେଭ୍। ଏଇଠି ଆମେ କଣ୍ଟ୍ରି ଆଉ ବ୍ରାଣ୍ଡ ଦୁଇଟାକୁ ଚଏସ୍ କଲେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ସମସ୍ତ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମର ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ ରହିବ। ରାଇଟ୍ ଟପ୍ କର୍ଣ୍ଣରରେ ଆମର ଆକାଉଣ୍ଟ ଡିସପ୍ଲେ ହେଉଛି, ଆକାଉଣ୍ଟରେ ୟୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆସୁଛି, ଆମେ ୟୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଯିବା। ଏବେ ଆମେ ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓ ଚ୍ୟାନେଲରୁ ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଥିଲେ, ନେକ୍ସଟ ଚ୍ୟାନେଲ ସ୍କ୍ରିନ୍କୁ ଯିବା। ଯେତେବେଳେ ବି ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ଅପଲୋଡ଼ କରିବା, ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓ ସ୍କ୍ରିନ୍କୁ ଯାଇକି ଏଡିଟ୍ କରିବା,
तो पुणी बैक हेबा आमर चैनल को। यूट्यूब चैनल रे केते टंका अर्निंग करि हबो से तमरो वीडियो आ व्यूअर्स सब्सक्राइबर ऊपर डिपेंड, ता सहित तो तार जो एड ऊपर भी डिपेंड करछि, से समय रे केते एड आमे आमो वीडियो रे शो हेइ पारछि ता ऊपर भी डिपेंड करछि। तो एबे त आमे कैलकुलेशन करि परिवानी कि कहि परिवानी भी केते टंका इनकम हबो। ओके वन सब्सक्राइबर जने सब्सक्राइबर हे सरले एठी अछि कस्टमाइज चैनल आमे जाइथिले आ यूट्यूब स्टूडियो रे बर्तन थिले जो वीडियो अपलोड करिकि देखुथिले। ता से तार आउ किछि सेटिंग को जीवा पे आमे चाहौछे और राइट टॉप कॉर्नर रे आमे और जो अकाउंट चॉइस करथिले एठी हमर क्रिएट ए चैनल आस्तला, बट एबे आउ क्रिएट ए चैनल नाही कहीं ना चैनल क्रिएट हो सारी, बट ए चैनल थाई कि आम आउ गोटे नुआ चैनल करिया पई चाहौछे बा ए चैनल को डिलीट करिवार अछि आउ किछि अधिक सेटिंग पे आम सेटिंग को जीवा। एठी हमर फोटो अछि योर चैनल स्टेटस एंड फीचर्स क्रिएट ए न्यू चैनल। जदि जनकर चैनल ऑलरेडी अछि तो आउ गोटे नुआ करिया पई चाहौछे तो सेटिंग भीतर को जाइके आम क्रिएट ए न्यू चैनल को जीवा। तो फर्स्ट आम चैनल स्टेटस विषय टिके जानिबा, मु क्लिक करछि चैनल स्टेटस को नै एगुडा सेटिंग रो प्रथम ऑप्शन अकाउंट रे आम देखि पारछि। अकाउंट आमर वेरीफाई हो सारी ईमेल आईडी, जदि तुमर वेरीफाई है तो वेरीफाई रे क्लिक कर तो ईमेल आईडी को नोटिस जीवो नोटिफिकेशन लिंक जीवो तो से क्लिक करके वेरीफाई कर पार। एठी चॉइस करले वेरीफाई वेरीफाईटा इंपोर्टेंट, मु आगरु कर सारी तो पुणी आउथरे वेरीफाई कर दउची कंट्री देन टेक्स्ट मी फॉर वेरीफिकेशन। एठी मु मोर मोबाइल नंबर को टाइप करी मोर मोबाइल को गोटे मेसेज आसला वेरिफिकेशन कोड सबमिट अकाउंट बर्तमान वेरीफाई हो सारा कंटिन्यू। एठी वेरीफाइड लिखुची पूर्व वेरीफाई कर नथिले अकाउंट वेरीफाई करले। देखो ए समस्त ऑप्शन अच्छी जो अकाउंट वेरीफाई हो गला तो आमर कस्टम थंबनेल ऑप्शन एक्टिव हो गला, पूर्व आम कस्टम थंबनेल देखि पार नथिले किंतु मोनेटाइजेशन एगुडाको आमर नंबर ऑफ सब्सक्राइबर ऊपर डिपेंड करछि। बर्तमान आमर एनाबल हेछि अपलोड को नै कि कस्टम यूआरएल टा भी गोटे इंपोर्टेंट, कस्टम यूआरएल भी सब्सक्राइबर ऊपर डिपेंड करछि। जेते बेले आमर 100 सब्सक्राइबर हेबे तो सेते बेले आमे कस्टम यूआरएल को व्यवहार करि परिबा। तो बर्तमान आमर काम होला केवल सुंदर वीडियो को क्रिएट करिबा आउ अपलोड करिबा व्यूअर्स मानक पई। एठी अछि आमर रिटर्न टू यूट्यूब स्टूडियो, यूट्यूब स्टूडियो रे आमे आमर वीडियो रो एनालाइज डिटेल्स जानी परिबा, वीडियो को केते जन व्यूअर्स देखिसंदी, यूनिक व्यूअर्स केते जन अछंदी तार सब डिटेल्स आमे एनालिटिक्स स्क्रीन को जाइकी देखि परिबा। आउ गोटे रहला सब टाइटल्स, तुम्हें देखिथे कौन सी वीडियो प्ले कला समय रे इंग्लिश रे तार ट्रांसलेट ऑप्शन आसता है जहाँ आम सब टाइटल्स कहे इंग्लिश ही नहीं आम अलग अलग लांगुएज रे भी दे पार। सब टाइटल्स केमती दिया होची ताऊपर मुझे कहीदे तुमने दबू
subtitles. वीडियो को सिलेक्ट कर ले जाको आम सब टाइटल देवाई चाहे फास्ट आमर लैंग्वेज को चॉइस करिबा लैंग्वेज वीडियो सब टाइटल लैंग्वेज को आम एड करिबा इंग्लिश इंडिया चॉइस कर दूची मेक दिस डिफॉल्ट फॉर माय चैनल थाउ ए लैंग्वेज टा डिफॉल्ट भावे कन्फर्म एटी लैंग्वेज एड हो सारा सब टाइटल एवं आम रखिपर एमती अधिक लैंग्वेज भी आम एड करवल इंग्लीश ही नुह हिंदी ओडिया समस्त लैंग्वेज अच्छे एड सब टाइटल एड्पी गोटे अलग स्क्रीन ओपेन है जदि भिडरे किसी वॉइस अच्छी तो से वॉइस को ट्रांसलेट कर आम कि सब टाइटल एड कर किसी सेंटेंस सॉफ्टवेयर टाइप करके रखीचे ताले से फाइल को भी अपलोड करी परिवा नहीं बर्तन टाइप करले भी हबो क्रिएट ए न्यू सबटाइटल टाइप सबटाइटल हियर प्रेस एंटर आम ये सबटाइटल टाइप करवा एंटर एटा तो टोटाली 5 सेकेंड रिडटा देखिपार टाइपिंग हो ओके एटा वीडियो प्ले समय रे आसिबो आउ किछि आमे भी रखि परिबा ठीक अच्छे जदि ठीक लगुचि ए सब टाइटल रखिया पे तहले पब्लिश कर परिबा नहीं तो डिलीट ड्राफ्ट कर ले भी डिलीट हो जाएगा सबटाइटल काम सरला सबटाइटल सरला परे आमे रिटर्न टू यूट्यूब स्टूडियो बाय डी प्रीव्यू भी देख परिवा आज नेटवर्क प्रॉब्लम होती तुम मन पाख भी स्क्रीन जीवाप कि सेकेंड डिफरेंस हो क्लियर भी सुना जाओने ओके तुमने क्रिएट करला परे प्रॉब्लम आसीबो तापर हमें आउ थे डिस्कशन करले ठीक है सेटिंग सरला सब टाइटल सरला जदि आमर वीडियो रे किए कमेंट करछि तो हमें कमेंट भितर को जाई कि देखि परबा पुणी किछि वीडियो अपलोड करबा क्रिएट अपलोड द राइट टॉप कॉर्नर रे हमर क्रिएट अछि अकाउंट ऑप्शन भी अछि अकाउंट रे जीवा योर चैनल हेले आमर चैनलटा अन्य को पठेबा केमती शेयर केमती करबा चैनलटा आमर कोठी अछि तार लिंक कोठी अछि एबे देखो जेतेल मु माय चैनल को ओपन करली तो माय चैनल ओपन हेबा पर
एड्रेस बार को देखो, एड्रेस बार रे youtube.com/channel स्लैश गोटे कोड देखा जाउची। ये जो कोड था होची हमारा चैनल आईडी। आमे ये टोटल लिंक टा को सिलेक्ट करिबा आउ कॉपी कर दबा। ये टोटल लिंक टा होची हमारा चैनल। आमारो यूट्यूब चैनल जहाँ को भी हमें शेयर करिया पे चाहुंचे ये लिंक टा पठेबा। किंतु ए जो चैनल आईडी देखुचे, ए चैनल आईडी को एबे कस्टमाइज करी परिबा नाही, काहे कि ना आमरो सब्सक्राइबर 100 रु कम अछंदी। जेतेला आमरो 100 सब्सक्राइबर हे जिवे तो सेई समय रे हमें आकु कस्टमाइज करी कि आमरो निजो ना दे परिबा, जेंती एडवांस कंप्यूटर youtube.com/advancedcomputer किंबा जे जो ना रे करचो सेंती गोटे नेम मेंशन करी परिबो चैनल पे। केतेबेले करि परिबो, जेतेबेले 100 सब्सक्राइबर हेबे। ए गाइडलाइन ए रूल यूट्यूब डिपार्टमेंट करछि, आमे नो। सेटिंग चैनल तो देखिले हमरो एटा 100 एलिजिबल रहुची। प्रोफाइल पिक्चर जितेबेले भी चाहिबा आमे चेंज करिबा। आ गोटे एडवांस सेटिंग किछि अछि बा एटी भी देखुचे आमे एडवांस सेटिंग, तो एडवांस सेटिंग भी किछि ऑप्शंस अछि ताकु टिके मन रखिबा। एडवांस सेटिंग जेतेले गले आमर एठी चैनल आईडी डिस्प्ले हला, आमर यूजर आईडी भी डिस्प्ले होची। तो ई चैनल आईडी आमे काकु भी पठे परिबा। जो ए आईडी को आमे चेंज करि परिबा ने कहतली, एठी तार रूल देउची दिस चैनल इज नॉट करेंटली एलिजिबल फॉर कस्टम यूआरएल। आमो निजो चॉइस रे बे आईडी करि परिबा नाही। तो सेई दिन पर्यंत ए जो कोडटा छै एडा ही रहइबो, नाही आमुके ए चैनल दरकार नै तहले आमे डिलीट कर दे परिवार। ओके, डिलीट कर भी। क्लास सरला पर समस्ते गोटे यूट्यूब चैनल करिवो, आउ चैनल लिंक टा मोर ईमेल आईडी को शेयर करिवो। देखो डिलीट करिबा प्रोसेस भी जानिबा, रहले भी किछि प्रॉब्लम नहीं सेंती। और नो जे आमे डिलीट करिबा, जो वीडियो अपलोड करछे ताकु भी डिलीट करिबा चैनल ताई की भी। जितला आमे डिलीट ऑप्शन को जाउछे से हमकु पूनी साइन इन कर कहूछि, साइन इन स्क्रीन आसुछि। आमर जो पासवर्ड अछि से पासवर्ड को आमे देबा जोथरे से वेरीफाई करि परिबो। नेक्स्ट एठी हमरो यूट्यूब चैनल डिलीट रो स्क्रीन आसुची। से पचारसी आई वांट टू हाइड माय चैनल। आमर चैनल टा को आमे हाइड कर दे परिबा जादर अन्य माने देखि परिबेनि, डिलीट करिबेनि, हाइड करिबा। आ गोटे ऑप्शन रहछि आई वांट टू परमानेंट डिलीट माय कंटेंट। तो ठीक अछि, आमे परमानेंटली डिलीट कर पई चाहुछि। ता से तो जहा जा सबु वन वीडियो अछि, कमेंट जदि किछि थिबो तो सबु ऑप्शन आमे वीडियो सहित तो डिलीट कर देबा समस्त ऑप्शन। तो मु सिलेक्ट करछि डिलीट माय कंटेंट। जितला हमें डिलीट करचे तो हमर ईमेल आईडी कंफर्म टाइप करो से एठी कोचे स्क्रीन रे, तो हमें ईमेल आईडी टा कंफर्म भाबे टाइप करिवा। देन डिलीट माय कंटेंट। बर्तन हमर चैनल डिलीट हेसल। जितला एठी को जिबा
आमर अकाउंट को ओपन करिबा बा यूट्यूब वेबसाइट को जिबा चेक करिबा योर चैनल जदि डिस्प्ले होनी त माने हमर चैनल डिलीट हो सारछि। तमान भितर जो मान चैनल अच्छे कहुतल एड यूआरएल निज ना रे करछो ना से कोड ही अच्छे ए पर्यंत जो मान 100 सब्सक्राइबर हेछि केते जन 100 सब्सक्राइबर हेछि आ देखिबा मेंशन करलो केते जन सब्सक्राइबर दुशो दस बलराम ओके कस्टमाइज कर सारछ निज नेम अनुसार नाही एबे करि परिबो ठीक अछि आउ कार 100 किंबा 100 रो अधिक अछि सब्सक्राइबर यूट्यूब चैनल जदि अच्छी तो सब्सक्राइबर संख्या 100 किंबा 100 रु अधिक अच्छी कि जो मानकर यूट्यूब चैनल नहीं तो क्रिएट करिवो जे कोनोसी भी वीडियो जा पाखरे जो क्वालिटी अच्छी जोटा अन्य माननकु नारायण पात्र एबे आसिलो कोन लिंक 10 क्लास थी ना ठीक अच्छे जहाँ पाखे जो क्वालिटी अच्छी एबे जो माने कोचिंग सेंटर भी करछो तुमर एमआईएल हो मैथमेटिक्स हो इंग्लिश हो जेकोसी टॉपिक को लेकिन आ वीडियो क्रिएट करिवो तुम्हार स्टूडेंट्स मान को शेयर करिवो बा अन्य मान को भी पब्लिक भावे शेयर करी परिवो खाली नो जे कंप्यूटर पाठ ही आम यूट्यूब चैनल करिवा जो मान पाखरे डांस होची तो डांस गुड़ा को भी शेयर करी परिवो जो मान को गीत भल आसे गीत भी शेयर करी परिवो रेकॉर्डिंग करिकी बा अदर टेक्निक क्वालिटी भी जदि किछि अछि ताकु भी वीडियो रिकॉर्डिंग करि परिबो जो माने पाखरे आर्ट क्वालिटी अछि आर्ट डिजाइन रो भी किछि वीडियो करी अन्य मानकु शेयर करि परिबो। देखो मोर एटी अकाउंट ता लॉग इन करछि तो अकाउंट रे पुणी आसी गला क्रिएटेड चैनल काहे कि ना आमे चैनल क्रिएट करितिले आउ ताकु डिलीट करतले तो एबे जदि करिया पय चाहछ आउ थरे हमकु चैनल क्रिएट करिया को पड़िबो नहीं आम एबे साइन आउट हबा साइन आउट रे क्लिक करियो मोबाइल रे क्रिएट करिवारे जदि किछि कारण प्रॉब्लम हुए तो मोबाइल स्क्रीन मते शेयर करिवो ऐड करिवो ठीक अच्छे जो मानकर चैनल नथिला करि परियो समस्ते
नेक्स्ट सप्ताह रे हमें 3 दिन क्लास रखिबा, सोमवार बुधवार शुक्रवार सेम डेट। मु वेबसाइट रे भी अपडेट कर देबी, किंतु 3 दिन जाक हमें गोटे ही टॉपिक पढ़िबा वेबसाइट डिजाइन उपरे। किंतु वेबसाइट डिजाइन करिया पे हमें समय लगे, पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 करके डिजाइन करिबा। वेबसाइट डिजाइन करिबा पे हमको बहुत कम समय, बट तार पेज गुड़ा को अपडेट करिबा, सुंदर करिबा, कंटेंट ऐड करिया पे हमको किछ अधिक समय लगे। सेथिपे ताको हमें 3टा पार्ट करिबा, पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 करके नेक्स्ट वीक रे पढ़िबा। समस्ते ठीक टाइम रे जॉइनिंग हबो, मु मोबाइल रे सेटा देखेबी, काकि तम माने पाखरे अधिक मोबाइल फोन अछि तो मोबाइल फोन रे प्रैक्टिकल करिवो। मोबाइल रे वर्डप्रेस गोटे ऐप डाउनलोड करथाओ, नाही तो सेदिन डाउनलोड करिकि भी देखेबी आ सेथरे केंती कोन वेबसाइट करिवो, जने गोटे बा गोटे रो अधिक वेबसाइट फ्री ऑफ कॉस्ट रे क्रिएट कर परियो। ठीक अछि, आज कहार किछि कोन पचारिबार अछि? सर नमस्कार। नमस्कार, हेलो सर।